अरीबा एक प्यारी जहीन और नेक दिल लड़की अली एक शरारती मगर सच्चे दिल वाला लड़का जादुई फूल एक बोलने वाला चमकदार फूल जो सिर्फ अच्छे दिल वालों को नजर आता है एक छोटे से गांव में एक खूबसूरत बाग था इस बाग में हर रंग के फूल खिलते थे लेकिन इस बाग में एक राज छुपा हुआ था बाघ के बीचों बीच एक जादुई फूल था जिसे सिर्फ वही बच्चे देख सकते थे जिनका दिल बिल्कुल साफ हो जिनके दिल में झूठ नफ़रत या गुरूर ना हो अरीबा और अली हर रोज इस स्कूल के बाद उस बाग में खेलने जाते वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे एक दिन वो दोनों बाग के एक कोने में खेलते खेलते दूर निकल गए अचानक एक तेज रोशनी चमकी और उनके सामने एक फूल नमूदार हुआ जो बोल रहा था अगर तुम्हारे दिल साफ है तो मैं तुम्हें अपना राज बताऊंगा फूल ने कहा अरीबा ने हैरानी से पूछा आप बोल सकते हैं फूल हंसा और बोला मैं जादुई फूल हूँ मेरा नाम नूर फूल है हर सौ साल में मैं सिर्फ दो सच्चे दिलों को दिखाई देता हूँ नूर फूल ने इन दोनों को एक मिशन दिया मुझे बाघ के उस पुराने दरख्त के नीचे ले जाओ ताकि मैं अपनी रोशनी जमीन में जस्ब कर सकूं और पूरे बाघ को हमेशा के लिए रोशन कर दू लेकिन रास्ते में कई मुश्किलें आई एक एक नदी रास्ते में आई तो अली ने लकड़ियों का पुल बनाया दो एक जख्मी ततली मिली तो अरीबा ने उसके पर पर पति रखकर उसे आराम दिया अंधेरी सरंग आई तो अली ने टार्च निकाली और रास्ता रोशन किया ये दोनों बच्चों ने हर आजमाइश में सब्र दोस्ती और मदद का जज्बा दिखाया जब उन्होंने नूर फूल को उस पुराने दरख्त के नीचे रखा तो अचानक आसमान से रोशनी नीचे उतरी और पूरा बाग जगमगा उठा इसी वक्त एक प्यारी सी परी नमूदार हुई और बोली तुम दोनों ने दोस्ती हिम्मत और नेकी का सबूत दिया है अब ये बाघ हमेशा के लिए जादुई बन गया है और तुम तो उसके मुहाफिज हो फिर इसने इन दोनों को एक चमकदार पत्ता दिया जो हर वक्त उनकी जेब में चमकता रहता जब भी कोई बच्चा उदास होता, ये दोनों उसे बाघ में ले जाकर खुशी देते नेकी और सच्चाई कभी जाया नहीं जाती दोस्ती सबसे बड़ा खजाना है हर बच्चे के दिल में जादू होता है दिल साफ होना चाहिए